It's me Abhiha. You are watching my YouTube channel Abhiha की बातें. Today we are making mango milkshake. चलिए आज स्टार्ट करते हैं. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. पहले मैं आपको मेरे इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ. This is milk and mango. उसके मैंने क्यूब कर लिए हैं एंड शुगर. अब चलिए आचार बनाते हैं. तो मैंने जग भी ले लिया है और 1 स्पून. अब हम लोग सारे इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर ऐड करते हैं. अब चने डालते हैं. बहुत ध्यान से डालना है. अब हम लोग डालेंगे मैंगो. तो मैंगो डालते हैं. मैंगो इसके अंदर मैं ऐड करूंगी. तो मैंगो भी डल चुका है. अब हम लोग इसके अंदर मीठी मीठी शुगर ऐड करेंगे. आप इसको ऐसे भी डाल सकते हैं अगर चाहे तो, लेकिन मैं ऐसे डालूंगी. तो अब मैंने इसको कर दिया है. मैं इसको क्रंच कर रही हूँ. तो फ्रेंड्स अब मैं ये ग्लास ले लिया है. मैंने ग्लास लिया है और ये 1 स्ट्रॉ जो सबके घर में है अवेलेबल होता है. अब मैं इसको ऐसे कर लेती हूँ. अब ये देखें. अब मैंने सेकंड जग में कन्वर्ट कर लिया है. अब मैं इसके अंदर डालूंगी. बहुत ध्यान से डालना है, नीचे ना गिरे. एहतियात से. इतना इसमें फिल हो चुका है. अब मैंने इसके अंदर फिल कर लिया है. मैं स्ट्रॉ डालूंगी. और आपने बहुत एहतियात करना है ये मिल्क शेक डालते हुए. और आपने मैंगोज अपने मम्मा पापा से कटवाने या किसी और बड़े से. मैंने भी अपनी मम्मा से ही कटवाए हैं. तो आप ही अपनी मम्मा से ही कटवाइएगा या आप ही से. आई होप आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी. तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें. अब मैं मिल्क शेक को एंजॉय करने लगी हूँ. ओह वाह, बहुत यमी है. आप ये रेसिपी ज़रूर घर में बनाएं और मुझे कमेंट करके बताइए. अल्लाह हाफिज़.